हेलो दोस्तों, मैं शिव शंकर कुमार बोल रहा हूँ। ये मेरे पास एक एलजी का एक 24 इंची एलईडी बनने के लिए आया है। इसमें साउंड का प्रॉब्लम है। स्पीकर ठीक है, मैंने टेस्ट किया है। कस्टमर का क्या नाम है कि ये चलते चलते साउंड आता और जाता है। तो मैंने खोला है, मैंने अभी आईसी को रीसोल्ड मारा है ब्लोअर से। अभी मैं छोटे वाले आयरन से, इस वाले आयरन से इसके पिन को चारों तरफ सोल्डिंग करके मैं देखता हूँ और थोड़ी देर फिर चला के इसमें साउंड आ रहा है जा रहा है कि नहीं, क्योंकि साउंड कभी आता है और कभी नहीं आता है। तो ऐसी प्रॉब्लम है। पिक्चर मेरा चल रहा है, तो मैं इसमें पहले पूरा ड्राई सोल्डिंग एक बार अच्छे तरीके से कर लेता हूँ। मैंने इसमें ट्राई मार दिया दोस्तों, ये देखिए आईसी का नंबर भी आप देख सकते हैं, NTP 7514 है। मैंने रीसोल्डिंग कर दिया है इसको चारों तरफ से। मैंने इसे चलाया है, आवाज़ अभी आ रहा है कंटिन्यू। तो मैं इसे थोड़ा टाइट कर लेता हूँ और उसके बाद चला लेता हूँ।